पड़ा रह जावेगा। मैंने घबरा कर अपने पीछे देखा लेकिन वो बुजुर्ग से मुखातिब थे मैंने कुछ न समझते हुए अब्दुल्ला की जानब देखा अब्दुल्ला ने धीरे से बुजुर्ग के कान में कुछ कहा उसने जोर से अपने लंबे बाल झटके और मुझ पर एक निगाह नाराजगी की डाली जानता हूँ मैं इस साहिर को भी और उसके शहर को भी इससे पूछो कि ये यहाँ किसी पर अपना सर फूंकने आया है यहाँ इसकी दाल नहीं गलेगी फिर यका यक न जाने उस बूढ़े को किया हुआ सब ठाठ पड़ा रह जावेगा जब लाद चलेगा बंजारा फिर वो बुजुर्ग एकदम जैसे उसे हम सबसे कोई गर्ज ही न रही हो अब्दुल्ला ने इशारे से लोगों को छट जाने का इशारा किया सब लोग खामोशी से वहां से उठकर दूर हट गए अब्दुल्ला भी मेरा हाथ थामे हुए दरख्तों के साय की तरफ चला आया जहाँ जमीन पर एक चटाई बिछी हुई थी अचानक अब्दुल्ला को एहसास हुआ कि मेरा हाथ तप रहा है उसने जल्दी से मेरे माथे को छुआ तुम्हें तो बहुत तेज बुखार है अब्दुल्ला ने जल्दी से घड़े से पानी का एक गिलास निकाल कर मुझे पेश किया पानी पीते ही मुझे यूं लगा जैसे मेरी रूह तक मैं उसकी तासीर उतरती चली गई हो मेरा दिल चाहा कि मैं अब्दुल्ला से पानी का एक और गिलास मांग लूँ लेकिन जाने क्यूँ मैं ऐसा न कर सका अब्दुल्ला ने फिक्र से मेरी जानब देखा ये हालत कब से है तुम्हारी पिछली जुमेरात से जब मैं दरगाह से वापस घर पहुंचा था तब से इसी तरह इस बुखार में जल रहा हूँ मेरी बात सुनकर अब्दुल्ला न जाने की सोच में पड़ गया मैंने उसे टोका अच्छा मेरी बात छोड़ो ये बताओ ये बड़े मियाँ कौन है और इतने जलाल में क्यूँ है अब्दुल्ला मेरी बात सुनकर चौका और जब उसे मेरा इशारा समझ में आया तो एक गहरी मुस्कुराहट उसके चेहरे से छिलक पड़ी वो भी वो बड़े मियाँ तो हमारे भी बड़े हैं हम इन्हें हाकिम बाबा के नाम से पुकारते हैं क्या मतलब क्या यही साहब तुम्हारे बास हैं बास का लफ्ज सुनकर अब्दुल्ला ने बड़ी मुश्किल से अपनी हंसी रोकी हाँ मिया बास भी कह सकते हो मुझे और मुझ जैसे और बहुत सुन को। हाकिम बाबा के जरिए ही अहकाम मिलते हैं किसने कहाँ जाना है कहाँ रुकना है किस इलाके में किस कारिंदे की जरूरत है किस तरह के लोगों में तालीम किस तरह बांटनी है ये सारे मामला हाकिम बाबा ही तय करते हैं मैं हैरत से अब्दुल्ला की बात सुनता रहा कारिंदे क्या मतलब क्या तुम्हारी तरह और भी खिदमत गार इस दरगाह के अंदर मतलब तुम लोगों का पूरा एक नेटवर्क है लेकिन तुमने अभी तालीम की बात की थी तुम लोग कैसी तालीम देते हो लोगों को और क्या हाकिम बाबा के ऊपर भी कोई और मौजूद है तालीम से मुराद कोई स्कूल की पढ़ाई नहीं है बस लोगों की खिदमत करना होती है जिसे मैं इस दरगाह में आने वाले जायरीन की मदद करता हूँ उन्हें किसी चीज़ की जरूरत हो या किसी किस्म की मालूम दरकार हो तो वो मैं उन्हें फराहम करता हूँ जबकि हाकिम बाबा से ऊपर के तमाम इंतजाम सुल्तान बाबा संभालते हैं अलबत् हमारा उनसे रहा कभी कभार ही होता है दरअसल सुल्तान बाबा हाकिम बाबा और उन जैसे दूसरों के भी बॉस हैं हम तो उनके मातहतों के भी मातहत हैं मेरी हैरत लम्हा, लम्हा बढ़ती ही जा रही थी मतलब ये कि हाकिम बाबा जैसे भी दीगर कई हुकाम मौजूद थे फिर तो सुल्तान बाबा वाकई कोई बड़े आदमी होंगे क्योंकि मेरी तो आधी जान हाकिम बाबा का जलाल देख ही निकल गई थी जाने सुल्तान बाबा के रोब और जलाल का क्या आलिम होगा गोया उन लोगों की पूरी एक इंतजामिया थी जैसे असिस्टेंट कमिश्नर के ऊपर डिप्टी कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर के ऊपर कमिश्नर तयनत होता है इसी तरह अब्दुल्ला के ऊपर की चेन ऑफ कमांड भी पूरी तरह मुतहरिक थी लेकिन इस जाती फायदे के दौर में जब भाई अपने भाई का गला काटने पर तिला हुआ है ऐसे बेगर्ज और बेलॉस लोग भी मौजूद हैं जो सिर्फ दूसरों की तकलीफ और दर्द को दूर करने के लिए अपना चैन और आराम छोड़ देते होंगे मुझे इस बात पर अब भी पूरी तरह यकीन नहीं आया था और फिर उन लोगों के अपने अखराज भी तो होते होंगे ये सारा खर्चा कौन उठाता होगा क्या सुल्तान बाबा से ऊपर भी कोई अहदेदार मौजूद होगा जैसे कमिश्नर के ऊपर सूबे का चीफ सेक्रेटरी होता है मेरे जहन में ऐसे न जाने कितने सवाल उभर रहे थे लेकिन एकदम ही घनेरा साया सा छा गया यूं लगा जैसे गर्म तपती दोपहर में ठंडे पानी से भरी कोई बादल सूरज के एन सामने आकर रुक गई हो वो चांद जैसी पेशानी वाली अपने नरम कदम दरगाह के सहन में रख चुकी थी और हसबे मामूल उसकी माँ और खादमा भी साथ ही आए थे जाने मौसम की तमाम शिद्दत और धूप की सारी गर्मी एक ही पल में कहा गायब हो गई मुझे यूं लगा कि दूर समंदर की तरफ से चलने वाली ठंडी हवा ने सारी दरगाह माइनस दरगाह के गिर्द अपना घेरा बांध दिया हो किसी एक शख्सियत की मौजूदगी हमारे इर्द गिर्द के मौसम पर इस कदर शिद्दत और तेजी से कैसे असर असरअंदाज हो सकती है मुझे आज तक इस सवाल का जवाब नहीं मिल सका क्या बाहर के सभी मौसम झूठे होते हैं और उनका ताल्लुक सिर्फ हमारे अंदर के मौसम ही से होता है वो परी जैसे चेहरे वाली अब धीरे धीरे चलती हुई जैसे पानियों पर कदम रखती हुई हाकिम बाबा के बिल्कुल सामने जा बैठी थी हाकिम बाबा ने उसके सलाम के जवाब में दुआ दी और उसके सर पर हाथ फेरा मतलब ये कि वो पहले भी हाकिम बाबा से मिल चुकी थी हाकिम बाबा ने जहरा की माँ से कुछ पूछा और करीब खड़े खादिम के हाथ से पानी का गिलास लेकर उस पर कुछ पढ़ा और फूंक कर जहरा को पीने के लिए दे दिया मैं उस चांद जैसी को देखने में इस कदर मसरूफ था कि मुझे अब्दुल्ला के उठकर चले जाने का एहसास तक नहीं हुआ लेकिन मैंने आज ये पक्का इरादा किया हुआ था कि किसी न किसी बहाने जहरा से बात करने की कोशिश जरूर करूंगा उससे ये पूछने की हिम्मत जरूर करूंगा के आखिर वो कौन सी मन्नत है जो उसे यहाँ इस वीराने में इतनी दूर तक खींच लाई है वो तो खुद किसी मन्नत की तरह है जिसकी कबूलियत के लिए एक आलिम पूरी जिंदगी सजदे में पड़ा रह जाए रूप की ऐसी दौलत दुनिया में कुछ कम ही खुश नसीबों को हासिल होती है वो तो खुद एक दुआ थी फिर वो अपना वक्त दुआओं में क्यों जाया कर रही थी मैं जाने कितनी देर उसकी तरफ देखते हुए गुम सम सा बैठा रहा होश उस वक्त आया जब वो तीनों वापसी के लिए उठ खड़ी हुई मैं जल्दी से पानी का भरा गिलास लेकर दरगाह के दाखिल दरवाजे के करीब भीड़ से जरा हट खड़ा हो गया और जब वो तीनों मेरे करीब से गुजरने लगी तो मैंने जल्दी से पानी का गिलास जहरा के सामने कर दिया वो ठटक कर रुक गई उसके पीछे आई उसकी माँ और खादमा को भी रुकना पड़ा मेरे हाथ में पानी का गिलास था लेकिन खुद मेरे हल्क में शदीद प्यास के मारे कांटों का एक जंगल सा उग आया था जहरा ने सवालिया नजरों से मेरी जानब देखा मुझसे कुछ नहीं बोला गया फिर शायद उसकी माँ ने मुझे पहचान लिया कि मैं वही हूँ जिसने पिछली मरतबा भी जहरा के लिए पानी पेश किया था वो हल्के से मुस्कुरा दें और जहरा के कंधे पर हाथ रख कर बोले ले लो बेटा पानी का इनकार नहीं करते जहरा ने चुपचाप मेरे हाथों से गिलास लेकर अपने नाजुक लबों से लगा लिया और चंद घूंट पीकर वापस मेरी जानब बढ़ा दिया मैं उसे इस मसरूफियत से देख रहा था कि मुझे एहसास ही नहीं हुआ कि वो हाथ में गिलास लिए खड़ी है मजबूरन उसे हल्का सा गला साफ करना पड़ा और मैं चौंक सा गया मैंने जल्दी से शर्मिंदगी के आलम में गिलास वापस ले लिया और नादिम लहजे में कहा माफ कीजिएगा मेरा ध्यान किसी और जानब था उसने मेरी बात का कोई जवाब नहीं दिया और चादर दुरुस्त करते हुए आगे बढ़ गई जहरा की माँ ने गुजरते वक्त मेरे सर पर हाथ रखा और दुआ दी जीते रहो बेटा किसी अच्छे घराने के लगते हो खुदा तुम्हारी आरजू पूरी करे पता नहीं अचानक ही मेरे मुंह से कैसे निकल गया क्या यहाँ आकर मांगने से खुदा हर आरजू पूरा कर देता है खातून ने लंबी सी सांस ली और धीरे से कहा हाँ बेटा जिसका नसीब हो उसे मिलते ज्यादा देर नहीं लगती पर हमारी आजमाइश शायद कुछ तवील है सदा खुश रहो वो मुझे दुआ देकर आगे बढ़ गई मैंने मुनासिब फासला रख कर पीछे देखा तो जहरा पहले ही सीढ़ियाँ उतर गाड़ी में बैठ चुकी थी और अब उसकी माँ और खादमा धीरे धीरे सीढ़ियाँ उतर जा रही थी आज पहली बार मैंने जहरा और उसकी माँ के लिबास पर गौर किया वो दोनों ही उत्तर प्रदेश के मखसूस और रिवायती लिबास में मलबूस थीं। जहरा ने जदीद वज़ा का कुर्ता पाजामा जबकि माँ ने भारी कामदार सफ़ेद शरारा पहना हुआ था उनके लहजे की खुनक और अल्फाज का चुनाव भी खालि उर्दू तहजीब याफ्ता घरानों वाला था लेकिन उस फूल जैसे चेहरे के संगे मरमर जैसे लब तो मेरी कोशिश के बावजूद भी खुल न सके काश वो एक शुक्रिया का लफ्ज ही कह जाती आखिर ऐसा भी क्या गुरूर क्या घमंड था उसे लेकिन फिर बाद में मैंने खुद ही अपने ख्याल की तरदीद कर दी नहीं शुक्रिया जैसे तकल्लुफात में तो वो लोग पढ़ते हैं जिनका ताल्लुक इस दुनिया से होता है और उस चांद जैसे चेहरे वाली की तो हालत साफ चुगली खा रही थी कि वो किसी और परिस्तान की शहजादी है उसे अपना होश ही कहा था कि वो ऐसे जाहिरी आदाब का ख्याल रख पाती जहरा की गाड़ी स्टार्ट होने की आवाज़ के साथ ही मेरे दिल में एक अजीब सी ख्वाहिश उभरी और मैं हाथ में पकड़ा गिलास साथ खड़े जायर के हाथ में देकर नीचे की जानब लपका फिर एक साथ तीन तीन सीढ़ियां फलानता हुआ गाड़ी तक पहुंचा और गाड़ी को दो रेत उड़ाती शहर की तरफ जाती जहरा की गाड़ी के पीछे डाल दिया जाने ये जहरा का घर देखने की ख्वाहिश थी या फिर एक मर्तबा इसका रूप अपनी आंखों में भर लेने की लेकिन मैं लगातार उनकी गाड़ी का पीछा करता रहा हतीस के शहर का वो बहुत महंगा मुजाफाती हिस्सा शुरू हो गया जहाँ पुरानी वजह लेकिन इंतहाई दौलतमंद तबके की हवेलियाँ मौजूद थीं। ये तमाम हवेलियाँ कई एकड़ पर फैली हुई थीं, और जनाने मर्दाने और पाए बाघ का जो तस्वर अब हमारे बड़े घरों में तकरीबन नाफेद ही हो चुका था वहाँ अब भी पूरी आबोताब के साथ मौजूद था जहरा की गाड़ी भी एक ऐसी ही शानदार हवेली के फाटक से अंदर दाखिल हो गई मैंने अपनी गाड़ी फाटक के करीब लाकर रोक दी अंदर एक तवील सी रंगीन पत्थरों के रास्ते से होती हुई जहरा की गाड़ी पोर्च तक पहुंच चुकी थी ड्राइवर ने जल्दी से पीछे के दोनों दरवाजे खोले और जहरा इसी शान से गाड़ी से उतरी जो उसकी शख्सियत का खासा थी मैं काफ़ी देर इसी शहर में हवेली के बाहर अपनी गाड़ी में बैठा रहा और फिर शाम ढले वहां से लूट आया घर में ममा और पापा परेशानी के आलम में लौन ही में टहलते हुए दिखाई दिए मेरी गाड़ी की आवाज़ सुनते ही ममा तेज़ी से मेरी जानब लिप गए साहिर कहाँ चले गए थे तुम कितने परेशान थे मैं और तुम्हारे पिया क्यों सताते हो हमें इतना ममा और रोहासी सी हो गई लेकिन मैं उन्हें मनाना खूब जानता था एक अजीब बात इस दौरान ये हुई थी कि मेरा बुखार न जाने दिन के किसी पहर में बिल्कुल ही गायब हो गया था मैंने ममा का हाथ अपने माथे पर रखकर उन्हें यकीन दिलाया कि अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ खुदा खुदा करके ममा की नाराजी खत्म हुई और हम तीनों ने बहुत अरसे बाद इकट्ठे बैठ रात का खाना किया ममा की तसली तो हो गई थी लेकिन पापा की निगाहों में भी बहुत से सवाल चल रहे थे आखिर रात के खाने के बाद जब हम सब लॉन में बैठे थे तो पापा ने ममा से खास उनके हाथ की बनी हुई काफी की फरमाइश की और वो उठकर कर काफी बनाने चली थी तो पापा को मौका मिल गया उन्होंने ममा के अंदर जाते ही जल्दी से कहा हाँ भाई नवाब कोई सिगरेट वगैरह है तो निकालो अभी तुम्हारी ममा वापस आ जाएंगी तो उनके सामने धुआं निकलना उगलना मुश्किल हो जाएगा मेरा और पापा का एक ही ब्रांड था मैंने उन्हें जेब से सिगरेट निकाल कर पेश की ऐसे मौकों पर हम बाप बेटा नहीं बल्कि सिर्फ बहुत अच्छे दोस्तों की तरह बर्ताव करते थे लेकिन आज मेरा सिगरेट पीने को जी नहीं चाह रहा था पापा ने सिगरेट सुलगाकर होंठों से लगाई और मेरी जानब से देखा तुम नहीं पियोगे आज नहीं पापा जी नहीं चाह रहा मैं कुछ दिनों से देख रहा हूँ कि तुम हर चीज से कुछ उपताए उपताए से रहने लगे हो कोई खास वजह और फिर ये बुखार मुझसे शेयर नहीं करोगे मैंने एक लंबी सी सांस ली और ममा के आने से पहले मुख्तसरा जहरान और उस दरगाह के बारे में हर बात बता दी ममा काफी लेकर आए तो हमारी गुफ्तगु में कुछ देर का वकफा आया काफ़ी पीने के बाद ममा की यूएसए से एक जरूरी फोन कॉल आ गई और मुझे और पापा को फिर से खुलकर बात करने का मौका मिल गया कहीं तुम्हें इस लड़की से मोहब्बत तो नहीं हो गई मोहब्बत नहीं पापा उसने आज तक कभी मुझे नजर उठाकर भी नहीं देखा हमारे दरमियान कभी गुफ्तगु तो क्या एक आद नजर का तबादला भी नहीं हुआ फिर मुझे उससे मोहब्बत कैसे हो सकती है मोहब्बत का ताल्लुक लफ्जों और गुफ्तगु से भला कब होता है मैं तो इसे नजर से नज़र का रिश्ता समझता हूँ हाँ अलबत्ता तुम्हारे केस में नजर के इस टकराव की भी कमी है बहरहाल एक बात याद रखना मोहब्बत में मुबतला होने के लिए किसी खास और तयशुदा शुदा की कभी जरूरत नहीं होती ये किसी भी लम्हे बहती हुआ की तरह आपके खून के खलियों में शामिल होकर नसों में बहना शुरू कर सकती है हो सकता है कि इस लम्हे तुम इस जज्बे को पूरी तरह समझने से नाकाम रहे हो लेकिन जब कभी तुम्हें महसूस हुआ कि ये मोहब्बत ही है तो हमें इतला कर देना हम अगले ही दिन तुम्हारा रिश्ता लेकर उस लड़की के दर पर सवाली बने खड़े होंगे बस अपना वक्त लो पापा मेरा गाल थपथपा कर वहाँ ऐसी उठ गए लेकिन मुझे एक नए अजाब में डाल गए वक्त ही तो नहीं था मेरे पास न जाने क्यों हर गुजरते लम्हे के साथ मुझे अब महसूस हो रहा था जैसे वक्त मेरे हाथों से रेत की तरह फिसल रहा हो जैसे कोई बुरा वाकया होने वाली हो मुझसे यूनिवर्सिटी और सब दोस्त तकरीबन छूट ही चुके थे ये उन्हीं की हिम्मत थी कि कहीं ना कहीं से मुझे ढूंढ लेते थे वरना मेरे सुबह शाम कहाँ बसर हो रहे थे उसकी खबर खुद मुझे भी नहीं थी जब कभी होश आता तो खुद को जहरा के घर के बाहर या फिर दरगाह के सहन में बैठा हुआ पाता था एक ऐसी ही गर्म दोपहर जब मैं दरगाह के सहन में पहला कदम ही रख पाया था कि हाकिम बाबा की कड़कती हुई आवाज़ ने मेरे कदम वहीं जमा दिए निकल जा यहाँ से अपने नफ्स के पीछे भागने वालों के लिए इस आस्ताने पर कोई जगह नहीं है मैंने घबरा कर नजरें उठाए तो हाकिम बाबा को ऐन अपने सामने खड़े पाया वो फिर जोर से चलाए आखिर कब तक लड़ेगा मैं कहता हूँ हथियार डाल दे इतने में उनके पीछे से एक मुलायम सी आवाज उभरी हाकिम बच्चे को तंग मत कर इसे अंदर आने दे हाकिम बाबा सामने से हटे तो उनके पीछे एक अजीब रोशन चेहरे वाले सुर्खो सफेद रंगत वाले बुजुर्ग खड़े नजर आए आओ बच्चे अंदर आ जाओ मेरा नाम सुल्तान है ये सब मुझे सुल्तान बाबा के नाम से पुकारते हैं जाने सुल्तान बाबा की आंखों में ऐसी क्या बात थी उनसे नजर मिलते ही मुझे जोर का चक्र आया और दूसरे ही लम्हे में होश की वादियों से दूर चकराकर जमीन पर गिर चुका था आखिरी आवाज जो मेरे कानों में उभरी वो किसी जायर की थी अरे कोई उसे पकड़ो लड़का बेहोश हो गया इन्हें कहानी का दूसरा हिस्सा सुनने के लिए जुड़े रहे हमारे चैनल अयाज मॉरल स्टोरीज के साथ हर रोज पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक शाम छह बजे वीडियो अपलोड कर दी जाती है आप सब पर अल्लाह की रहमत हो